पापा मुझे पेन चाहिए, पेन दे दो। ये ले। थैंक यू पापा। पापा मुझे एक व्हाइट पेपर देना। ये लो पकड़ो। थैंक यू पापा। अब देखो मैं क्या बनाती हूँ। दिमाग खराब कर दिया इसने। पापा आपके पास 100 रुपए है क्या? ये क्या लगा रखा है तुमने, बार बार मुझे डिस्टर्ब क्यों कर रहे हो? दिखता नहीं अभी मैं काम कर रहा हूँ। अरे ये क्या हुआ? चिंटू के बच्चे क्या कर दिया तूने, देखकर नहीं चल सकता। चले जाओ मेरी नजरों के सामने से, नहीं तो दोनों बहुत पिटेंगे। सॉरी पापा, गलती से हुआ। अब फिर से लगाना पड़ेगा ये। चलो चिंटू चलते हैं। हाँ यहाँ मिल जाएगा। चलो यार सारा काम खत्म हो गया, अब चलता हूँ। चिंटू बेटा कहाँ हो? अब कहाँ चले गए ये दोनों? आने दो आज इन्हें घर। पापा हम घर आ गए। कहाँ थे तुम दोनों? तुम्हें तो पढ़ाई करने को बोला था। पापा हम तो केक लेने गए थे। पापा शायद आप भूल गए, आज आपका बर्थडे है। पापा आपने जो कल हमें पैसे दिए थे उन्हीं का हम केक लाए हैं। हैप्पी बर्थडे पापा। अब तो सब लोग लाइक करेंगे ना? हाँ सब लाइक करेंगे।